नमस्ते। मेरा नाम शशि है। मेरा नाम सिंपल। आज हम आपको एक कहानी सुनाने वाले हैं। इस कहानी की लेखिका है शीतल पॉल। इस कहानी के चित्रकार हैं निखिल खत्री और इस कहानी का नाम है और खर्राटे रुक गए। ओहो, कौन सो रहा है इस कमरे के अंदर? पेड़ पर बैठी चिड़िया ने पूछा। कौन भर रहा है इतनी जोर से खर्राटे? गिलहरी ने भी खिड़की से झांकते हुए पूछा। तितलियों ने भी खिड़की के अंदर झांकने की कोशिश की। सभी कान बंद करके बैठ गए। मेढक ने खिड़की के पास फुदकने की कोशिश की। वह भी जानना चाहता था कि कौन सो रहा है अंदर। बंदर बोला, मैं पता कर सकता हूं। वाह, तो जाओ पता करो कौन सो रहा है अंदर। जोर लगा के हैया! बंदर ने अपनी पूंछ संभाली और पूरी जान लगाकर दरवाजे की कुंडी खोली। किताबों के ढेर के नीचे बंदर दब गया। खर्राटों की आवाज अभी भी आ रही थी। वाह, किताबें! मोटी किताब, पतली किताब, नई किताब, पुरानी किताब, कैसी कैसी होती किताब। पर यह सब क्यों है सोती किताब? कोई पढ़ नहीं रहा था इन किताबों को, इसलिए ये सो गई और जोर जोर से खर्राटे भरने लगी। मैं भी किताब पढ़ूंगी। गिलहरी ने कहा। मैं भी किताब पढ़ूंगा, मेढक ने कहा। मैं भी किताब पढ़ूंगी। तितली ने कहा। जैसे जैसे सब किताबों को पढ़ने लगे, वैसे वैसे किताबें जागने लगी और खर्राटे रुक गए। मुझे यह वाली किताब पढ़ने दो। बंदर ने खाना पकाने के बारे में किताब उठा ली। अरे, ये क्या? बच्चों, कैसी लगी ये कहानी? अच्छी थी ना? चलो इस पर थोड़ी बातचीत करते हैं। इस चित्र को दोबारा देखो। सोचो, यहाँ किताबें क्यों सो रही थी? क्या आपके घर में भी ऐसी किताबें हैं जो सो रही हैं? चलो उसे ढूंढते हैं और पढ़कर जगाते हैं।